हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। इस वीडियो में मैंने बनाया है क्रिस्पी वेजिटेबल फ्राई। ये बहुत ही कम टाइम में बन जाता है और बहुत इजीली बन जाता है और ये बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। इसको आप सब ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। आप अपनी पसंद की कोई भी सब्ज़ी ले सकते हैं। यहाँ मैंने आलू लिया है, बैंगन लिया है और कॉलीफ्लावर लिया है। आप चाहें तो बीन्स या स्वीट पोटैटो या कैरेट भी ले सकते हैं। इसके साथ हमें चाहिए बेसन 3 टेबलस्पून, कॉर्नफ्लावर 2 टेबलस्पून, टर्मरिक पाउडर 1 टीस्पून, गरम मसाला 1 टीस्पून, चिली पाउडर 2 टीस्पून, नमक स्वाद अनुसार, धनिया पाउडर 1 टीस्पून और जीरा पाउडर 1 टीस्पून। अब हम हमारे सारी सब्जियों को एक जगह कर लेंगे और सारे मसाले बेसन कॉर्नफ्लोर अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे 2 to 3 टेबलस्पून जितना पानी इसमें ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हमने कर लिया है हमारे वेजिटेबल्स को अच्छे से मैरिनेट और अब हम इसे ऐसे ही 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 15 मिनट हो गए हैं और हम यहाँ पे एक कढ़ाई में तेल गरम कर लिए हैं। मैं पहले बैंगन फ्राई करूँगी क्योंकि इसका कुकिंग टाइम गोभी और आलू के कंपैरेबल बहुत ही कम है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे बैंगन एक तरफ से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, तो हम अब इसे दूसरी तरफ से पलट लेंगे। अब यहाँ पे हमारे बैंगन बनके तैयार हैं, तो हम इसे ड्रेन कर लेंगे तेल से। अब हम बिल्कुल सेम प्रोसेस में हमारे आलू और गोभी भी फ्राई करेंगे। गोभी कुक हो चुके हैं, तो अब हम इसे दूसरी तरफ पलट लेंगे। हमारे आलू और गोभी अब तैयार हैं, तो हम इसे अब तेल से ड्रेन कर लेंगे। क्रिस्पी वेजिटेबल फ्राई यहाँ बन के तैयार है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।